बीजेडी तृतीय पर्याय प्रार्थी तालिका घोषणा करिछि। 9टी लोकसभा और 36टी विधानसभा पाई प्रार्थी घोषणा करिसेंती मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। जगतसिंहपुर लोकसभा आसन रु प्रार्थी होइछंती राजश्री मल्लिक। सेहीपरि भुवनेश्वर लोकसभा आसन रु अरूप पट्टनायक प्रार्थी होइछंती। संबलपुर लोकसभा आसन पाई नलिनी प्रधान को प्रार्थी करिछि बीजेडी। मयूरभंजरू देवाशीष मारांडी, बालेश्वरु रविंद्र जेना, केन्द्रापड़ारू अनुभव महांती, जाजपुर सस्मिता सेठी को प्रार्थी करिछि बीजेडी। पुरी पिनाकी मिश्र और भद्रक लोकसभा पाई मंजुलता मंडल को प्रार्थी करिछि दल। प्रार्थी तालिका तृतीय पर्यायर घोषणा करा जायछि बीजेडी तरफ एवं 9टी लोकसभा पाई जो भली भाबरे प्रार्थी होइछथि। जदि आलोचना करूछे जगतसिंहपुर प्रार्थी होइछंती लोकसभा पाई राजश्री मल्लिक, भुवनेश्वर अरूप पट्टनायक, संबलपुर लोकसभा आसन पाई नलिनी प्रधान, मयूरभंजरू देवाशीष मारांडी, बालेश्वर रविंद्र जेना, केन्द्रापड़ारू अनुभव महांती, जाजपुर सस्मिता सेठी को प्रार्थी करिछि दल। सेहीपरि पुरी कथा जदि आलोचना करूछे पुरी पिनाकी मिश्र एवं भद्रक मंजुलता मंडल को प्रार्थी करिछि बीजेडी। तृतीय पर्याय प्रार्थी तालिका 9टी लोकसभा और 36टी विधानसभा पाई प्रार्थी घोषणा करिसेंती मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। जदि विधानसभा कथा आलोचना करूछे 36टी विधानसभा पाई दल घोषणा करिछि प्रार्थी को नयागढ़ अरुण साहू, ब्रह्मगिरी संजय दास वर्मा, सत्यवादी उमाकांत सामंतराय, महाकालपड़ारू अतनु सब्यसाची नायक, भंडारी पोखरी प्रफुल्ला सामल को प्रार्थी करिछि बीजेडी। बिंझारपुर प्रमिला मल्लिक, सुकिंदारू प्रीतिरंजन घड़ाई, भुवनेश्वर एकाम्ररू अशोक पंडा को प्रार्थी करिछि दल। सेपरि चौदुआरू सौभिक विश्वाल, ढेंकानालरू सुधीर सामल, भोगराईरू अनंत दास, बासुदेवपुर विष्णुव्रत राउतराय को प्रार्थी करिछि बीजेडी। आलीरू प्रताप देव, सालेपुर प्रशांत बेहरा, बांकीरू देवीरंजन त्रिपाठी, घसीपुरारू बद्रीनारायण पात्र को प्रार्थी करिछि बीजेडी। हिंदोलरू सीमाराणी नायक, कामाख्यानगररू प्रफुल्ल मल्लिक, रेमुणारू सुधांशु परिडा, सिमुलियारू ज्योति प्रकाश पाणीग्राही, पाटकुरारू वेद प्रकाश अग्रवाल, तेलकोईरू प्रेमानंद राय, बड़ंबा नरसिंहपुर देवी प्रसाद मिश्र, कुचिंडारू किशोर नायक, महांगारू प्रताप जेना, पाटणारू जगन्नाथ नायक, चांदवालीरू व्योमकेश राय, धर्मशालारू प्रणब बलवंत राय, आठगढ़ रणेन्द्र प्रताप स्वाई को प्रार्थी करिछि बीजेडी। केन्दुझररू माधव सरदार, पर्जंगरू नृसिंह साहू, अनुगुलरू रजनीकांत स्वाई, रणपुर सत्यनारायण प्रधान, करंजियारू बासंती हेम्ब्रम, महांगारू प्रताप जेना उनको प्रार्थी करिछि दल। सेपरि चांदवालीरू व्योमकेश राय, धर्मशालारू प्रणब बलवंत राय, केन्दुझररू माधव सरदार, अनुगुलरू रजनीकांत स्वाई, रणपुर सत्यनारायण प्रधान, करंजियारू बासंती हेम्ब्रम को प्रार्थी करिछि बीजेडी। तृतीय पर्याय प्रार्थी तालिका 9टी लोकसभा और 36टी विधानसभा आसन पाई प्रार्थी घोषणा करिसेंती दलर सुप्रीमो। तेबे किछि पुराना मुह को जदि कहबा जदि पुराना मुह को अधिक दिया जायछि एठी प्रायोरिटी रे रखा जायछि एवं मुख्यतः पुराना मुह को निया जायछि दल रे जो तृतीय पर्याय प्रार्थी तालिका कथा कहूचे एवं रिस्क नेबा को चाहिनांती बीजेडी रो सुप्रीमो। तेबे जदि केन्द्रापड़ा कथा कहबा चर्चा हेउथिला बैजयंत पंडा एगेन्स्ट किए छिड़ा हेबे तेबे अनुभव पट्टनायक को प्रार्थी करिछि दल तरफ एवं वर्तमान अनुभव महांती चलचित्र अभिनेता ता सहित जदि कहबा तांको विपक्ष रे रहउछंती बैजयंत पंडा बीजेपी तरफ वर्तमान देखिबा को सेठारे मध्य कांग्रेस अपेक्षा रहिछि कि कांग्रेस तरफ प्रार्थी करा जाउछि। तेबे जनता को ऊपर सबु निष्पत्ति बीजेपी रो जदि कहबा भुवनेश्वर अपराजिता षडंगी को रखा जायछि, एपटे जदि कहबा बीजेडी तरफ अरूप पट्टनायक को रखा जायछि प्रार्थी करा जायछि दल तरफ। Now for the parliamentary list. Pinaki Mishra, a renowned parliamentarian, he's been our strength in most of the legal issues confronting the state. He is our candidate from Puri parliamentary constituency. Shri Arup Mohan Patnaik, the first person from Odisha to hold the prestigious Mumbai Police Commissioner's post. Known as a dynamic officer, he is well known for helping people from Odisha, especially for cancer treatment in Mumbai.
He is our candidate from Bhubaneswar parliamentary constituency. The earlier candidate, Dr. Prasanna Patsani, will be going to the Rajya Sabha. Dr. Devashish Mirandi, he is a medical practitioner of repute and will be doing a lot of social service in Mayurbhanj. As chairman of the Special Development Council, he has been instrumental in promoting and preserving tribal art and culture. He is our candidate from Mayurbhanj parliamentary constituency. Dr. Rajyashree Malik, a compassionate doctor who's in the news recently for her life-saving act for a fellow passenger in a flight. She is our candidate from Jagat Singhpur parliamentary constituency. Sri Nalini Pradhan, one of the major hallmarks of our government is the construction of all roads and bridges across the state. Gurupriya Bridge, the second bridge over the Mahanadi, Biju Expressway are some of our major achievements. Shri Pradhan played an important role in all this. He is our candidate from Sambalpur parliamentary constituency. Rabindra Kumar Jana, recently Shri Jana won the Best Parliamentarian Award. He has consistently raised issues relating to Odisha and Parliament. He is our candidate from Balasore parliamentary constituency. Sri Anubhav Manti has earned accolades as a powerful speaker in Parliament, whether it's 33% reservation for women, or Kashmir, or Mahanadi issues, and special category status for Odisha. He is our candidate from the Kendrapada parliamentary constituency. He will work only for the interests of the people of Kendrapada. He does not have anything to hide in his affidavit, like drawing salary and working for a mining company. Shashmita Sethi, Srimati Shashmita Sethi. She has been a dedicated and committed senior officer of the Odisha Administrative Service. She is our candidate from Jadpur parliamentary constituency. Srimati Manjulata Mantri. She is associated with organizations looking after women issues. She is our candidate from Bhadat parliamentary constituency. Assembly candidates for phase 3 and phase 4. Brahmagiri, Shri Sanjay Kumar Das Verma. Satyabadi, Shri Umakant Samantray. Ranpur, Shri Satyanarayan Pradhan. Nagar, Dr. Arun Kumar Sau. Ekambra Bhubaneswar, Shri Ashok Chandra Ponda. Badamba Narsinghpur, Shri Devi Prasad Mishra. Banki, Shri Devi Ranjan Tripathi. Atkar, Shri Ranendra Pratap Swami. Chaudhar Kathak, Shri Sovik Biswal. Dhankanal, Shri Sudhir Kumar Samal. Indore, Srimati Seema Rani Nayak. Kamakya Nagar, Shri Prafula Kumar Malik. Parjanga, Dr. Narsingh Charan Sau. Talcher, Shri Braj Kishore Pradhan. Angul, Shri Rajnikant Singh. Kuchinda, Shri Kishore Chandra Nayak. Chandipada, Shri Shashant Kumar Behra. Telkoi, Shri Premanand Nayak. Ghasipur, Shri Badrinaran Patra. Patna, Shri Jagannatha Nayak. Kyonjar, Shri Madhav Sardar. Karanja, Srimati Basanti Hembru. Balasore, Bhograi, Shri Anant Kumar Das. Remuna,
Shri Sudhanshu Shekhar Parda, Bhandari Pokhri, Shri Prafulla Samal, Basudevpur, Shri Vishnu Bratta Rautra, Chandbali, Shri Gomakesh Rai, Samulya, Shri Jyoti Prakash Panigrai, Bincharpur, Srimati Pramila Malik, Dharamsala, Shri Pranab Kumar Balbant Rai, Sukinda, Shri Preeti Ranjan Gadai, Patkura, Shri Ved Prakash Agarwala, Makalpara, Shri Atanu Sabyasachi Naik, Ali, Shri Pratap Kesri Deo, Manga, Shri Pratap Jena, Salepur, Shri Prasant Behra. आपण शुणुले बीजेडी सुप्रीमो तृतीय पर्यायर प्रार्थी तालिका घोषणा करिसेंती 9टी लोकसभा और 36टी विधानसभा पई प्रार्थी घोषणा करिसेंती मुख्यमंत्री नवीन पटनायक एवं जे भली भाबरे किछि नुआ मुह को स्थान मिलिछि किंतु जे भली भाबरे पुराना लोकन को रखिसेंती एवं रिस्क नै नाहंती बीजेडी सुप्रीमो। तबे लोकसभा आसन रु जदि केन्द्रापड़ा कथा कहिबा अनुभव महांती को प्रार्थी करिसेंती बीजेडी सुप्रीमो अनुभव महांती कौन प्रतिक्रिया देउछंती लोकसभा आसन रे छिड़ा हबा परे कोन आसुछि तांको प्रतिक्रिया आसंतु सुनिबा। जनता दलर केन्द्रापड़ा लोकसभा प्रार्थी अनुभव महांती आम सहित सीधा सड़क आलोचना करा। अनुभव भाई आम प्रथम आपंकर रिएक्शन जाना चाहिए आपको लोकसभा केन्द्रापड़ा लोकसभा प्रार्थी कराई प्रथम प्रतिक्रिया कौन रही? बहुत धन्य मन करुच्ची मो सर मो नेता नवीन सर पाखे मु कृतज्ञता ज्ञापन करुच्ची ओडिशावासी प्रति मोर कृतज्ञता ज्ञापन करुच्ची एवं समस्त कहवाई चाहिए कि केन्द्रापड़ा निर्वाचन लोकसभा कि एटा मो गोटे सुजोग से माटीर से अंचल विकास काम करने को सब वोटर्स भाई भौणी मान सागर मिसिकी मोर सब पुराणा पुरुखा नेता मान सागर मिसिकी सेठी आम राज्य सरकार नवीन बाबूंकर बिजु जनता दलर भल भल वार्ता भल योजना सबू लोक पाखे पहुंचाई सब चेष्टा करी और समस्त आशीर्वाद प्रार्थना करी। दुई थर प्रार्थी जीतले कि बैजन पंडा लोकसभा थे राज्यसभा मध्य दुई थर प्रार्थी बर्तमान से बीजेपी प्रार्थी होती बर्तमान से बीजेडी प्रार्थी केमती देखुन फाइट हम सेठी दुई थर बिजु जनता दल जीति सेठी दुई थर नवीन बाबू जीति नवीन बाबूंकर प्रतिनिधि हिसाब से मुझे केन्द्रापड़ा लड़िया आशीर्वाद जनता आशीर्वाद जदि सबुबले एमती थाए ताले निश्चित भाव में बिजु जनता दल पुणी जीतिकी आसीबो एवं केन्द्रापड़ार उन्नति बहुत मात्रा रे हबो। कोन प्रसंग कोन रहइबो कारण सेठी जेतु से माने से बीजेपी रो बैजन पंडा कहउछन जे जा काम करछन ताको नेकी बर्तन से लड़िबे ताको सेटा मुख्य मुद्दा रहइबो आपनकर कोन मुद्दा रहइबो? मु बेसी किछि वर्तमान कहिबि नै मु एतिकी कहिया पई चाहिबी कि मु मो नेता नवीन बाबू को केबे ठकीबि नाही मो वोटर्स मान को केबे मिछ कहिबि नाही बा मो नेता और मो दल बिजु जनता दल संगे केबे बेईमानी करिबि नाही। बर्तन आउट जिंस कहछि आपन जतले प्रथम जतले राइतले किछि दिन पूर्व केन्द्रापड़ा आइतले आपन कहउतले केन्द्रापड़ा सहित आपन बहुत घनिष्ठ संपर्क रहिছে এবং केन्द्रापड़ा सहित आपन अंगिंग जड़ित बर्तमान से केन्द्रापड़ा आपन को प्रार्थी करा जाउछि केमती रहिबा आगो एई संपर्कटा? मु सेमानकर आशीर्वाद भिक्षा करुछि एवं निश्चित भाव में से सीधा सड़क भाव में जोड़ी हबार मत आहरी सुजोग मिल जितेबाला चलचित्र अभिनय करी से भी मिसबार सुजोग मिलूला किंतु एवं राजनीति को आसला एवं प्रत्यक्ष राजनीति को आसला इलेक्शंस लड़िला बेले निश्चित भाव में संपर्कटी आहरी निबिड़ हम और से आहरी सीधा सड़क भाव में मिसी पारि से दुख कष्ट से भल मंद सब बेसी बुझा चेष्टा करी अक्लांत परिश्रम करी से माटीर उन्नति से माटीर प्रगति। प्रश्न मत पचारूँ बिजु बाबू माटी जमी बिजु बाबू फिल्म गोटे रिलीज होती किंतु आप बिजु बाबू माटी कारण बिजु बाबू सहित माटी अनेक संपर्क रही केन्द्रापड़ा।